नमस्कार दोस्तों, अनुज हेल्थ टिप्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों से एक ऐसे घरेलू आयुर्वेदा शेयर करने जा रही हूँ जिसके इस्तेमाल करने से आपकी सर्दी खांसी जुकाम से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, कुछ लोगों के इम्यूनिटी पावर ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। दोस्तों, इन सारी बीमारियों से आप सभी को छुटकारा दिला सकते हैं। दोस्तों, आप सभी से हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बाजू में दिए गए बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस करें। दोस्तों, ये है चाय पत्ती। दोस्तों, हम काढ़ा बना के दिखाएंगे। दोस्तों, चलते हैं गैस की तरफ। हम लेंगे यहाँ पे कढ़ाई और हम गैस को ऑन कर लिए हैं और 1 गिलास हम पानी गरम करेंगे। डालेंगे हम चाय पत्ती 1 चम्मच की मात्रा में। 5 मिनट तक ले उबाल ले इसे अच्छे से। दोस्तों, इसमें दूसरा चीज इसमें ऐड करना है वो है जवाइन। दोस्तों, अजवाइन आधा चम्मच की मात्रा में आपको लेना है। तो 5 मिनट तक ले उबाल ले अच्छे से। दोस्तों, ऐसे ही आप उबाल ले और गैस को अब ऑफ कर देते हैं। छन्नी की मदद से इसको छान लेंगे। लेना है हल्दी। दोस्तों, हमको इतना ही के मात्रा में हल्दी लेना है। दोस्तों, गरम होगा तभी आपको उसमें हल्दी डालना है। दोस्तों, आपको चौथा चीज इसमें ऐड करना है वो है नींबू। 10-15 बूंद लेंगे नींबू को, उसी में ऐड करें हैं और आपको गला में खांसी है उसको काटने में मदद करेगा। दोस्तों, हमारी अनुष्का बनकर तैयार हो गया है। दोस्तों, आइए जान ले कब और कैसे इसको इस्तेमाल करना है कि हमारे सर्दी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आप कोई व्यक्ति को दे सकते हैं, बच्चे या सियान या नौजवान या बूढ़ा को भी दे सकते हैं। दोस्तों, ऐसा ही बना लेना है आपको। सुबह शाम दोपहर में इसको लेना है। इसके लिए आधा गिलास और नौजवान बूढ़े के लिए 1 गिलास को आपको बनाकर उसे दे देना है। दोस्तों, आपकी सर्दी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की नई वीडियो। हमारी वीडियो कैसी लगी हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।